तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आया हुआ हूँ टावर मार्केट असील मंडी में। दोस्तों सबसे पहले तो आप इस लाखे मुर्गे का शौक करें जो बहुत ही आउट क्लास था। इसकी आंख तो सफेद थी लेकिन चोंच और पंजे ऑरेंज शेड मार रहे थे। बहुत ही आउट क्लास पट्ठा था और इसके 4000 मांग रहे थे। दोस्तों आज तो मंडी में बाज भी आया हुआ था और इसके 25,000 रुपए डिमांड कर रहे थे। अगर आपको इसकी ब्रीड का पता है तो कमेंट में लाजमी बताइएगा। और ये है दोस्तों पूरी मार्केट की सबसे आउट क्लास चीज जिसकी आंख, चोंच और पंजे तीनों ही सफेद कलर में हैं। दोस्तों इसका जावा रंग और खड़ा ताज इसके हुस्न को दोबाला कर रहा था और इसकी डिमांड 25,000 रुपए थी। सब्सक्राइब।